हेलो गाइस, नमस्कार दोस्तों। आज हम जानते हैं 1 साल से 5 साल के बच्चों में होने वाले सर्दी खांसी और बुखार के इलाज के बारे में। दोस्तों, आप लोग के स्क्रीन पर सेफोडेक्सिम सिरप दिख रहा है, आस्टाकाइन सिरप दिख रहा है, एट्रेक्स सिरप दिख रहा है, नोजर क्लियर ड्रॉप दिख रहा है, उमनाकॉट सिरप दिख रहा है, आइबुजिसिक सिरप दिख रहा है। दोस्तों, ये सब के उपयोग से आप लोग के सर्दी खांसी और बुखार एक खुराक में ही बच्चे की सर्दी और बुखार में आराम मिल जाएगा और 100% ठीक हो जाएगा। सेफोडेक्सिम का सिरप दोस्तों बॉडी वेट के अनुसार उसका आधा उपयोग करना, आस्टाकाइन सिरप का उपयोग बॉडी वेट के 1/3 उपयोग करना, उमनाकॉट को 1 ml सुबह शाम देना, आइबोसिक सिरप को बॉडी वेट का आधा उपयोग करना है। थैंक यू दोस्तों।